ये है खुद के घर में आग लगाने वाला इकलौता ऐसा पक्षी जिसे फायर हॉक्स नाम से जाना जाता है, जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। असल में ये पक्षी जंगल में किसी जलते हुए पेड़ों से लकड़ी उठाते हैं और उन्हें किसी दूसरी जगह पर ले जाकर डाल देते हैं, जिसके कारण जंगल में आग फैलती है। लेकिन ये ऐसा करते क्यों है? पहले ये पक्षी जानबूझकर आग फैलाता है, क्योंकि जहां ये आग फैलाता है वहां पर कीड़े मौजूद होते हैं जो आग के कारण बाहर आते हैं, और जैसे ये कीड़े बाहर आते हैं ये पक्षी उन कीड़ों को खा जाते हैं। यानी ये आग का इस्तेमाल शिकार करने के लिए करते हैं।